Hello, welcome to the online physics class. In last lecture, we have seen Einstein photoelectric equation and we have seen different cases regarding that. Whenever the frequency is equal to threshold frequency, at that point of time, what will be the changes in the equation, and when required frequency is greater than threshold frequency, then what will be the changes in the equation. Today we have to start with wave particle duality of electromagnetic radiation. Wave particle duality of electromagnetic radiation. अगर हम इसको सिंपल वर्ड्स में समझने की कोशिश करें तो ये क्या है? जो लाइट है दैट इज अ फॉर्म ऑफ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव और ये कभी पार्टिकल के जैसे बिहेव करता है और वेव के जैसे भी बिहेव करता है। तो जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है ये एक्चुअली पार्टिकल नेचर शो करता है या वेव नेचर शो करता है, दैट वी हैव टू डिस्कस। बट ओवर दिस टॉपिक you are getting the sense that it behaves in both ways, sometimes in particle wave, particle like, and sometimes in wave nature. For that we will see its points. What are these points according to which we can say that electromagnetic wave have dual nature, wave nature as well as particle nature? कोई certain phenomena हैं जो सिर्फ wave nature से ही proof होते हैं, कोई ऐसे phenomena हैं जो सिर्फ particle nature से proof होते हैं. Therefore we can say that light or electromagnetic radiation have dual nature, particle as well as wave nature. For that we will see a PPT. See this, the subtopic is wave particle duality of electromagnetic radiation. The first point is light is propagated in the form of packets of light energy called as quantum. And as per theoretical and experimental investigation, that these light quanta can have associated with momentum. Okay, तो हमने प्लैंक्स थ्योरी के बाद देखा था देयर इज अ क्वांटम थ्योरी जो मैक्सवेल ने प्रपोज किया था। तो जो पहले हम क्लासिकल मैकेनिक्स में पार्टिकल नेचर कंसिडर करते थे, हाइजीन्स वेव थ्योरी में हम वेव नेचर कंसिडर करते थे, इसको छोड़ के यहाँ पे एक न्यू थ्योरी क्वांटम थ्योरी आया। एंड अकॉर्डिंग टू दिस क्वांटम थ्योरी लाइट प्रोपोगेट्स इन द फॉर्म ऑफ पैकेट्स ऑफ लाइट एनर्जी। तो ये क्या है? एनर्जी के पैकेट्स हैं। जो लाइट है दैट इज अ फॉर्म ऑफ एनर्जी पैकेट्स और इस फॉर्म में ही वो ट्रेवल करते हैं और ये एनर्जी पैकेट्स को क्या बोलते हैं हम? क्वांटा। और ये जो क्वांटा है इनके साथ मोमेंटम भी एसोसिएटेड है। तो आप वेव नेचर कंसीडर नहीं कर सकते क्योंकि मोमेंटम क्या है? मास इनटू वेलोसिटी है। तो अगर उसका मास है तो वो कैसा है? दैट इज एक्चुअली बिहेविंग लाइक अ पार्टिकल ओनली, दैट इज द केस। तो लाइट ट्रेवल्स इन द फॉर्म ऑफ पैकेट्स ऑफ लाइट एनर्जी व्हिच इज बेसिकली कॉल्ड इट एज क्वांटा और ये क्वांटा मोमेंटम के साथ एसोसिएटेड है, मतलब इन क्वांटास को मोमेंटम भी होता है। Second point, in general, light travels in the form of electromagnetic radiation. Particle nature was confirmed by Crompton in 1924 in experiment on scattering of X-rays due to electrons of matter. अब यहाँ क्या हुआ? पहले हम वेव नेचर, हाइजेंस वेव थ्योरी ही कंसिडर करते थे और हम लाइट को वेव नेचर ही एज्यूम करते थे कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक लाइट और इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन हैव वेव नेचर। बट 1924 में क्रॉम्पटन ने एक एक्सपेरिमेंट किया एक्सरेज का जिसमें इलेक्ट्रॉन स्कैटर हुए, ओके, और उसके हिसाब से उन्होंने बताया कि लाइट आल्सो हैव ड्यूअल नेचर। Crompton described all photon of electromagnetic radiation of a particular frequency have the same energy and momentum. अगर एक स्पेसिफिक एनर्जी के फोटोन पार्टिकल्स है अकॉर्डिंग टू क्रॉम्पटन, तो उनकी फ्रीक्वेंसी अगर सेम है, एक स्पेसिफिक फ्रीक्वेंसी के हैं, तो उनकी एनर्जी और मोमेंटम सेम रहेंगे। उनकी एनर्जी और मोमेंटम क्या होगा? सेम होगा। Photons are electrically neutral and are not deflected by electric or magnetic field. In photon particle,
collision, energy and momentum of a system are conserved, but the number of photon is not conserved. अब यहाँ पे होता क्या है, बेसिकली ये आपको समझना पड़ेगा. फोटॉन्स आर इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल. तो इससे क्या होता है कि अगर कोई मैग्नेटिक फील्ड है या इलेक्ट्रिक फील्ड है तो उसको अफेक्ट नहीं करता है. इसके लिए मैं एक एग्जांपल देता हूँ. इफ सपोज आप कॉलेज में कहीं जा रहे हो, मूव कर रहे हो और सडनली आपको टीचर्स दिखे जो आपको पढ़ाते हैं, तो आप क्या होगे, थोड़ा सा आपके पाथवे में डिफ्लेक्ट आएगा क्योंकि वो आपको अफेक्ट करेंगे डायरेक्टली और इनडायरेक्टली. बट वही कोई दूसरा टीचर है जो आपको पढ़ाते ही नहीं है, तो फिर उससे आप डिपेंडेंट नहीं हो, तो आप पे कोई अफेक्ट नहीं पड़ेगा, तो आप स्ट्रेट निकल जाओगे. वैसे ही यहाँ पे जो फोटोन पार्टिकल्स है वो इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल है. मैग्नेटिक फील्ड और इलेक्ट्रिक फील्ड से फोटोन के पाथवे में कोई भी चेंजमेंट नहीं आता. दैट इज इंडिपेंडेंट ऑफ दीज टू थिंग्स, इलेक्ट्रिक फील्ड एज वेल एज मैग्नेटिक फील्ड. एग्जैक्टली. एनर्जी एंड मोमेंटम ऑफ सिस्टम आर कंजर्व्ड. एनर्जी और मोमेंटम तो कंजर्व हो जाता है, मतलब जितना टोटल इनिशियल एनर्जी है और आफ्टर द कोलिजन एनर्जी इज सेम, मोमेंटम इज आल्सो द सेम, बट फोटोन पार्टिकल्स आर नॉट कंजर्व. मतलब नेट इनिशियल फोटॉन्स और बाद के फोटॉन सेम नहीं होते. These are all the points of wave particle duality of electromagnetic radiation. Photon can be absorbed or new photons can be created. Photons can transfer their energy and momentum during collision. Photon always moves with the speed of light. Mass of photon is not defined. Its rest mass is zero. अब अगर हम फोटोन की कंसिडरेशन करेंगे तो क्या होते हैं, ये एब्जॉर्ब होते हैं, ये न्यू फोटॉन्स क्रिएट होते हैं. ओके, फोटोन एब्जॉर्ब हो सकते हैं और न्यू भी क्रिएट हो सकते हैं. वो अपना पूरा एनर्जी एंड मोमेंटम ट्रांसफर कर देते हैं एट द टाइम ऑफ कोलिजन, व्हिच वी हैव सीन इन फोटोइलेक्ट्रिक इफेक्ट. In photoelectric effect, they transfer their whole momentum to electrons. Therefore, electron jump out from the material. Photosensitive material पे जब फोटोन हिट करता है वो अपना पूरा एनर्जी मोमेंटम ट्रांसफर करते हैं इलेक्ट्रॉन को, और वो इलेक्ट्रॉन बाहर जंप आउट करता है. तो यहाँ पे भी हम वही केस कंसिडर कर रहे हैं. फोटॉन्स बेसिकली ट्रांसफर और मूव्स देयर और ट्रांसफर देयर एनर्जी एंड मोमेंटम ड्यूरिंग कोलिजन. कोलिजन के टाइम पे अपना टोटल मोमेंटम एंड एनर्जी वो ट्रांसफर कर देते हैं दूसरे पार्टिकल में, फोटोन में. और इनकी जो स्पीड होती है दैट इज द स्पीड ऑफ लाइट, दैट यू नो दैट इज 3 लाख किलोमीटर पर सेकेंड और 3 into 10⁸ मीटर पर सेकेंड. तो इस स्पीड से ये ट्रेवल करते हैं. फोटोन ऑलवेज मूव्स विद स्पीड ऑफ लाइट. मास ऑफ फोटोन इज नॉट डिफाइंड. मास डिफाइंड नहीं है, मोशन में होगा तब वी कैन कंसिडर, बट एट रेस्ट द मास ऑफ फोटोन इज टेकन एज जीरो. द रेस्ट मास ऑफ फोटोन इज ऑलवेज जीरो. अगर आपको कॉम्पिटिटिव एग्जाम में कोई क्वेश्चन आता है तो एट दैट पॉइंट ऑफ टाइम व्हेनेवर देयर इज व्हाट इज द रेस्ट मास ऑफ द फोटोन, तो दैट विल बी ऑलवेज जीरो. Effect of wave nature of light were seen on interference or diffraction. If width of the slit is smaller than or comparable to the wavelength, if the slit width is large, the interference and diffraction pattern will not be the same. हम अब वेव नेचर सिर्फ किस केस में देख सकते हैं, इंटरफेरेंस एंड डिफ्रैक्शन के केस में देख सकते हैं. ठीक है, उसमें अगर हम देखें स्लिट अगर फाइन हो तो चेंजेस होंगे, लेकिन अगर नहीं है तो कोई भी फर्क उस पर नहीं पड़ेगा. आपने इंटरफेरेंस एंड डिफ्रैक्शन में पढ़ा होगा, the width of the slit is very important for interference as well as for diffraction. तो अगर width बहुत ज्यादा है, लार्ज है, तो इंटरफेरेंस एंड डिफ्रैक्शन पैटर्न विल नॉट बी द सेम. दोनों के दोनों सेम नहीं रहेंगे. तो यहाँ पे देख लो, इंटरफेरेंस हो गया, डिफ्रैक्शन हो गया, तो यहाँ पे आप पार्टिकल नेचर यूज नहीं कर सकते. हियर यू हैव टू यूज द वेव नेचर ऑफ लाइट. बट अगर हमें फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट देखना है, क्रॉम्पटन इफेक्ट देखना है, तो वहां हम वेव नेचर कंसीडर नहीं कर सकते. देयर वी हैव टू यूज पार्टिकल नेचर ऑफ लाइट. तो यहां हम क्या कंक्लूड कर सकते हैं बाय दीस थिंग्स? वी कैन से दैट लाइट हैव ड्यूअल नेचर, समटाइम पार्टिकल नेचर एंड समटाइम वेव नेचर. तो इसीलिए एक स्पेसिफिक आप उसको नहीं बता सकते कि लाइट इज हैविंग ओनली पार्टिकल नेचर और लाइट हैव ओनली
wave nature. It have dual nature, particle nature as well as wave nature. Okay, now we have to see about this, which is photoelectric cell. This photoelectric cell is based, this is one of the application of photoelectric effect. Okay, the photoelectric cell is a device which converts light into electrical energy. ये एक टाइप का डिवाइस है जो बेसिकली क्या करता है, it converts light energy into electrical energy. When light of suitable wavelength falls on the emitter C, photoelectrons are emitted. These photoelectrons are attracted towards the collector. Same phenomena जो Hertz experiment में यहाँ पे भी consideration होगा. You can able to see this diagram over here. It is what evacuated tube or vacuum within the tube. Vacuum create किया होता है. ये जो हमारा है that is cathode. और कैथोड जो एक्चुअली आपका होता है वो कौन सा होता है, कलेक्टर प्लेट. दिस इज एनोड विच इज इमीटर. ये क्या हमारा इमीटर है. तो इमीटर क्या करता है, इमिट करता है. ओके, तो अब यहाँ के कंसिडरेशन में अगर हम देखें कि बेसिकली व्हाट हैपेंस, सॉरी दिस इज कैथोड एंड दिस इज एनोड. कैथोड विल बी द इमीटर, सॉरी वो हियर cathode will be the emitter and anode will be the collector. अब यहाँ बेसिकली होता क्या है वो आपको देखना पड़ेगा. यहाँ पे एक ना इवैक्यूएटेड चेंबर के अंदर ऐसे कर्व शेप का सी शेप में ऐसे कैथोड है, ठीक है, और ये फोटो सेंसिटिव मटेरियल पे रखा होता है. तो ये फोटो सेंसिटिव मटेरियल से बना है और इधर एक रॉड होता है दैट इज एनोड. तो जब लाइट इस पे इंसिडेंट होती है तो फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट कब होगा, व्हेन द frequency is greater than threshold frequency, then it starts to emit electron. तो जो ये इलेक्ट्रॉन इमिट होंगे ये एनोड पॉजिटिवली चार्ज है सेंटर पे, तो उसकी तरफ मूव करेंगे बिकॉज एनोड इज पॉजिटिवली चार्ज, इलेक्ट्रॉन इज नेगेटिवली चार्ज. तो ये जंप करके यहाँ जाएगा. तो यहाँ क्या होगा, फ्लो ऑफ फोटो इलेक्ट्रॉन्स, एंड ड्यू टू दैट यू विल गेट द करंट. वंस अगेन सी ओवर हियर वी हैव अ वैक्यूम विद इन द ट्यूब और उसके अंदर हमारा कैथोड है जो बेसिकली इस शेप में होगा, ठीक है, कर्व शेप में होगा. ये फोटो सेंसिटिव मटेरियल से बना होगा. जैसे इस पे लाइट इंसिडेंट होगा और वो थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी से ज्यादा है, सूटेबल फ्रीक्वेंसी से ज्यादा है, तो यहाँ पे फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट होगा और इमिशन ऑफ इलेक्ट्रॉन स्टार्ट होगा. तो इलेक्ट्रॉन जो इमिट होंगे वो सेंटर में एक बेसिकली क्या होता है, एनोड है, ये पॉजिटिवली चार्ज है, तो इलेक्ट्रॉन ऑटोमेटिकली इसकी तरफ अट्रैक्ट होंगे, इसकी तरफ अट्रैक्ट होंगे. और जैसे इलेक्ट्रॉन मूव करेगा तो बाय दिस व्हाट विल यू गेट, यू विल गेट flow of photoelectrons, and if there is flow of photoelectrons then you can say that there will be photoelectric current. So now what happened over here, yeah, basically this light energy is get converted into electrical energy by the application of photoelectric effect. तो यहाँ पे आप देख सकते हैं डायग्राम कि जैसे ये हमारा कैथोड है जो इमीटर प्लेट है, जैसे इस पे लाइट जो है बाहर से इंसिडेंट होगी विच इज शोन बाय दिस वायलेट कलर रेज, एंड इफ दिस इज ग्रेटर देन थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी इलेक्ट्रॉन जंप करेंगे. एनोड और कैथोड के बीच में इलेक्ट्रिक फील्ड है ड्यू टू देयर पोटेंशियल क्रिएटेड बाय दिस बैटरी, और इलेक्ट्रॉन जैसे ही जनरेट होगा वो ड्यू टू पोटेंशियल ऑटोमेटिकली अट्रैक्ट होगा टुवर्ड्स द एनोड और इलेक्ट्रॉन फ्लो होगा. बट आपको पता है इलेक्ट्रॉन जिस भी डायरेक्शन में मूव करेगा उसके अपोजिट डायरेक्शन में करंट होता है. तो दिस इज व्हाट आई, दिस आई इज बेसिकली फोटो इलेक्ट्रिक करंट. आप इधर भी देख सकते हैं डायग्राम जो सेकंड में दिया है, ओवरहेड व्यू ऑफ द this one electric field is between cathode and anode. Cathode is the emitter, anode is the collector. लाइट इंसिडेंट हुआ, थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी से ज्यादा है, फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट होगा. कैथोड प्लेट से जो फोटो सेंसिटिव प्लेट है उससे इलेक्ट्रॉन इमिट होंगे, एनोड पॉजिटिवली चार्ज है तो उसकी तरफ अट्रैक्ट होंगे, इलेक्ट्रॉन मूव करेंगे इस डायरेक्शन में, ओके, बट इसके अपोजिट डायरेक्शन में करंट डेवलप होगा. That you have studied in 11th class. The direction of current is always opposite to the direction of electron. Then, when the light suitable wavelength falls on the emitter C, photoelectrons are emitted. These photoelectrons are attracted towards the collector A due to this electric field E. A small photoelectric current produced in the circuit is recorded by microammeter.
अब जो ये स्मॉल करंट है बहुत स्मॉल है तो छोटा मीटर यूज करना पड़ेगा, और करंट मेजर करने के लिए एमीटर यूज होता है, बट देयर इज स्मॉल करंट देयरफॉर वी आर यूजिंग माइक्रो एमीटर टू मेजर दिस फोटो इलेक्ट्रिक करंट। देन thus thus the current is directly proportional to the intensity of incident radiation which we have studied earlier कि जैसे threshold frequency के ऊपर intensity जैसे बढ़ेगा photoelectric current भी increase होता है, and by this we are able to say that this photoelectric current is directly proportional to intensity of the light but above threshold frequency। तो वो linearly graph हमने बनाया था, याद होगा तो this is the thing। What now you know what is the working of this photoelectric cell? This is a basic application of photoelectric effect। कैथोड है, कर्व शेप में है, लाइट इंसिडेंट होता है, इवैक्यूएटेड ट्यूब के अंदर है, इधर एक रॉड है जो हमारा एनोड है, ये पॉजिटिवली चार्ज है, कैथोड नेगेटिवली चार्ज है, ये फोटोसेंसिटिव मटेरियल, लाइट इंसिडेंट होगा, इलेक्ट्रॉन जंप आउट करेंगे फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट के, जैसे इलेक्ट्रॉन जब बाहर करेगा दे विल बी गेट अट्रैक्टेड टुवर्ड द पॉजिटिव एनोड which is collector, electron move karenge, there will be motion of electron, due to this motion of electron there will be a current, and this current will be very very small, and this current is called it as photoelectric cell। due to the motion of photoelectrons there will be photoelectric current which is very very small। to measure this we have a meter which is called it as microammeter। over here what happens in photoelectric cell, the light energy is get converted into electrical energy। Then we have seen this application of this one exposure आपने बहुत जगह देखा होगा जब मैचेस होते हैं वहां पे एक्सपोजर मीटर यूज होते हैं या लक्स मीटर भी बोलते हैं। ये क्या होता है, इंटेंसिटी मेजर करने के लिए यूज होता है और इसमें फोटो सेल ही यूज होता है। आपने मैचेस में देखा होगा टेस्ट मैचेस के टाइम पे इवनिंग में एम्पायर्स एक इंस्ट्रूमेंट लेके आते हैं और एक सर्टेन ग्राउंड पे हिट करते हैं, उसको क्लिक करते हैं और उसमें देखते हैं कि इंटेंसिटी कितना है लाइट का। तो वो इंटेंसिटी जब उसके अंदर हिट होता है उसके अंदर रिसीवर में फोटो इलेक्ट्रिक सेल होता है और उसके अकॉर्डिंग पता लगता है कि लाइट की इंटेंसिटी सूटेबल है या नहीं है क्रिकेट मैच के लिए। बगलर अलार्म में यूज होता है, जैसे रेज आपने मूवीज में देखा होगा, हॉलीवुड मूवीज में रेज इंसिडेंट होते हैं, तो अगर फोटो इलेक्ट्रिक सेल है और लाइट इंसिडेंट होती है तो करंट प्रोड्यूस हो रहा है, लेकिन जैसे लाइट बीच में इंटरप्ट होगी तो करंट बंद हो जाएगा और जैसे करंट बंद होगा तो अलार्म जो है वो ऑन हो जाएगा। साउंड रिप्रोड्यूसिंग फ्रॉम द मोशन पिक्चर्स, जो मूवीज के अंदर साउंड प्रोड्यूस होता है रील के अंदर, दैट इज आल्सो वन ऑफ द एप्लीकेशन ऑफ फोटो इलेक्ट्रिक सेल। तो जो मूवीज के अंदर जो साउंड प्रोड्यूस होता है उसको प्रोड्यूस करने के लिए भी ये फोटो इलेक्ट्रिक सेल का ही एप्लीकेशन यूज होता है। Now we will see the de Broglie hypothesis। In 1924, Prince Louis de Broglie proposed on the basis of symmetry existing in nature that if radiation has dual nature, sometimes wave nature dominates and sometimes particle nature, matter may also possess dual nature। अब आपने ना ये बायो में या साइंसेस में बहुत बार पढ़ा होगा, नेचर लव सिमेट्री, नेचर लव सिमेट्री। तो डी ब्रॉगली ने 1924 में क्या बताया कि अगर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन ड्यूअल कैरेक्टरिस्टिक शो कर सकता है, समटाइम्स एज वेव नेचर, समटाइम एज अ पार्टिकल नेचर, ठीक है, कहीं कहीं पे वो पार्टिकल नेचर जैसे डोमिनेट करता है, कहीं कहीं पे वेव नेचर जैसे करता है, तो डी ब्रॉगली ने बोला कि मैटर शुड आल्सो रिप्रेजेंट दीज टू, इट शुड हैव वेव नेचर एज वेल एज पार्टिकल नेचर। अब मैटर है, पार्टिकल नेचर तो होगा ही उसके अंदर। What is a matter? Anything which has certain mass and occupies space is called it as matter। तो पार्टिकल का तो टाइप होगा ही उसमें, तो अब उसमें वेव नेचर भी होगा क्या? ये प्रपोज किया डी ब्रॉगली ने। डी ब्रॉगली ने बोला कि यहां पे क्या है, दिस ऑल्सो हैव ड्यूअल नेचर एज इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन। जैसे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन है, मैटर है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन अगर ड्यूअल नेचर बिहेव कर रहा है तो नेचर लव सिमेट्री, तो मैटर ने भी ड्यूअल नेचर शो करना चाहिए, करेक्ट। डी ब्रॉगली यूज्ड द प्रॉपर्टीज फ्रीक्वेंसी न्यू एंड वेवलेंथ लैम्डा of a wave and proposed a relation to the connect these with the particle properties energy E and momentum P। अब इन्होंने क्या किया डी ब्रॉगली ने इसको प्रूव करने के लिए कि मैटर हैव ड्यूअल नेचर,
उन्होंने बताया इसकी फ्रीक्वेंसी जो होगी वो न्यू है, उसके एसोसिएटेड जो वेवलेंथ है दैट विल बी लैम्डा, एनर्जी जो होगा वो E से रिप्रेजेंट होगा और मोमेंटम P से। The momentum of the momentum P carried by a photon of energy E is given by the relation. अब पहले उन्होंने फोटोन के बारे में बताया, तो फोटोन का क्या होगा, एनर्जी विल बी P is equal to E upon C, where E is the energy of the photon and C is the speed of light in vacuum or speed of light of photon in vacuum, which is 3 lakh kilometers per second or 3 into 10 raised to power 8 meter per second. Sorry, where P is momentum, which is valid for a massless particle traveling with the speed of light c according to Einstein's special theory of relativity using the Einstein relation for E। तो अब यहाँ पे क्या एप्लीकेबल किया कि P is equal to E upon C एप्लीकेबल है, बट किसके लिए, मासलेस, और हमें पता है फोटोन रेस्ट पे मासलेस जैसा ही होता है, मासलेस ही होता है। तो आइंस्टाइन की स्पेशल थियरी ऑफ रिलेटिविटी को यूज करके आइंस्टाइन रिलेशन कैसे चेंज हो गए, P इज इक्वल टू E अपॉन C। एनर्जी किस फॉर्म में देते हैं हम रेडिएशन का, h न्यू, ये हम पहले भी रिप्रेजेंट कर चुके हैं। द एनर्जी ऑफ द इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन इज रिप्रेजेंटेड बाय h न्यू अपॉन C, एंड यू नो दैट न्यू अपॉन C इज नथिंग बट व्हाट, लैम्डा। न्यू अपॉन C इज इक्वल टू 1 अपॉन लैम्डा, तो न्यू अपॉन C की जगह 1 अपॉन लैम्डा प्लेस कर दिया एंड वी गॉट न्यू फॉर्मूला फॉर द मोमेंटम ऑफ फोटोन दैट इज h अपॉन लैम्डा और h न्यू अपॉन C। ये कैसे किया, देखो न्यू अपॉन C है तो न्यू अपॉन C 1 अपॉन लैम्डा होगा, तो न्यू अपॉन C की जगह 1 अपॉन लैम्डा पुट कर देंगे। De Broglie proposed that a moving material particle of total energy E and momentum P has associated with wave analogous to a photon. Thus, frequency and wavelength of wave associated with a material particle of mass m moving with velocity v। तो यहाँ पे डी ब्रॉगली ने एक बताया कि जो पार्टिकल भी मूव करता है मटेरियल पार्टिकल, तो उसकी टोटल एनर्जी E से रिप्रेजेंट करते हैं और मोमेंटम भी P से रिप्रेजेंट करते हैं। तो अगर जैसे फोटोन को वेवलेंथ है वैसे ही मैटर को भी वेवलेंथ होगी ना, ये इसका एनालॉगस है ना, क्योंकि वहां पे वेव को ड्यूअल नेचर है, पार्टिकल और वेव है, तो यहाँ पे पार्टिकल का भी कुछ वेवलेंथ होगा और उसका कुछ ना कुछ वेलोसिटी होगा, उसका मास इज m, तो उसका जो फ्रीक्वेंसी एंड वेवलेंथ है किसका, मैटर का, ओके, एंड मास m है। डी ब्रॉगली ने एनालॉगस किया कि यहाँ पे अगर यहाँ इसको वेवलेंथ एंड फ्रीक्वेंसी है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन को, तो मैटर को भी होगा मोशन में, तो न्यू इज इक्वल टू E अपॉन h बताया उन्होंने। बाय दिस h इज लैम्डा इज इक्वल टू h अपॉन p, ओके, एंड वी नो दैट व्हाट इज p, दैट इज m इनटू v। He referred to these wave associated with material particle as material waves। अभी तक हम इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स बोल रहे थे, जो पार्टिकल के साथ एसोसिएटेड वेव है उसको हम क्या बोलेंगे, मैटर वेव्स। वहां पे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स मैटर जो वेव के जैसे वेव करते हैं, तो वो वेव कौन सा होगा, मैटर वेव्स। द वेवलेंथ ऑफ मैटर वेव्स गिवन बाय इक्वेशन इज इक्वेशन ए, ये जो इक्वेशन है ये वेवलेंथ ऑफ मैटर वेव है which is given by de Broglie। Therefore honorarily this wavelength is basically called it as de Broglie wavelength। de Broglie wavelength क्या है एक्चुअली, the wavelength given to the matter waves। मैटर वेव किसके साथ एसोसिएट करता है, जब मैटर मूव कर रहा है तो वो भी एक वेव के जैसे बिहेव करेगा और उसकी वेवलेंथ को हम बोलेंगे de Broglie wavelength। greater is the momentum, shorter is the wavelength of this। जितना ज्यादा मोमेंटम होगा उतना ही वेवलेंथ क्या होगा, कम होगा। आप ये इक्वेशन के थ्रू बता सकते हो, देखो नीचे मोमेंटम जो है इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू वेवलेंथ है, जितना मोमेंटम इंक्रीज होगा वेवलेंथ उतना कम होगा, वेवलेंथ मोमेंटम इज इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू वेवलेंथ। शॉर्टर इज द वेवलेंथ। इक्वेशन ए फॉर द वेवलेंथ ऑफ मैटर वेव्स इज नोन एज डी ब्रॉगली रिलेशन, जो हमने प्रीवियस केस में लैम्डा इज इक्वल टू h upon mv शो किया है, that is de Broglie relation। For particle of mass m moving with velocity v, the kinetic energy is। तो अब जो पार्टिकल जिसका मास m है और v वेलोसिटी से मूव कर रहा है, तो उसका काइनेटिक एनर्जी कितना होगा,
that will be ek is equal to half of mv square. ओके और अगर हम बाकी टर्म्स को तो ट्रांसपोज करेंगे तो हमें वेलोसिटी का फॉर्मूला क्या मिलेगा, v is equal to अंडर रूट ट्वाइस ऑफ ek upon m. This ek is kinetic energy of this particle. For a charged particle of charge q accelerated from rest through a potential difference v, the work done is, तो अभी एक चार्ज है q है, उसको आपने एक्सेलरेट किया फ्रॉम द रेस्ट, वो रेस्ट पे था, उसको एक्सेलरेट किया और पोटेंशियल डिफरेंस उस चार्ज को दिया आपने v, तो उसका वर्क डन कितना होगा, दैट विल बी qv and this provided the kinetic energy. And you know that जो भी आप वर्क डन करोगे that will be get converted into kinetic energy, that will be ek is equal to qv. Now we got the value of ek, kinetic energy of the particle, that is qv, क्योंकि यहाँ पे हमारे पास चार्ज है, तो लैम्डा हम जो पहले डी ब्रॉगली रिलेशन है उसमें इस वैल्यू को पुट करेंगे h अपॉन ट्वाइस ऑफ m ek. वहां पे आपका क्या था, बेसिकली m इंटू v था, मोमेंटम था, तो यहाँ मोमेंटम में जब आप वैल्यू पुट करोगे यहाँ से मास को मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, यहाँ मास को मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, mm कैंसिल हो जाएगा और फिर अगर आप वैल्यूज पुट करोगे तो यू आर गेटिंग लैम्डा इज इक्वल टू h अपॉन अंडर रूट ट्वाइस ऑफ m ek. ओके बेसिकली क्या किया, डी ब्रॉगली रिलेशनशिप में v का वैल्यू पुट कर दिया, ठीक है, तो v का वैल्यू ये है और आपने पुट करते ek की जगह क्या लिखा, qv भी लिख सकते हो, तो इसमें ये वैल्यू आपने डी ब्रॉगली रिलेशनशिप में पुट किया, तो यू गेट लैम्डा इज इक्वल टू h अपॉन ट्वाइस ऑफ m ek इज इक्वल टू h अपॉन ट्वाइस ऑफ m qv. This relation holds for any charge particle like electron, photons or for even charged ions. For an electron moving through a potential difference of v, lambda is equal to, तो अब जो हमने ये रिलेशन प्रीवियसली फाइंड किया है दैट इज लैम्डा h upon twice of ek is equal to h upon twice of m q v, where v is the velocity, q is the magnitude of charge, m is the mass, ek is kinetic energy of the particle, wave is डी ब्रॉगली वेवलेंथ और मैटर वेवलेंथ ऑफ अ मैटर वेव. तो अब ये किसके लिए रिलेशन फुलफिल होता है, ये इलेक्ट्रॉन के लिए भी करेक्ट है, फोटॉन्स के लिए भी करेक्ट है, तो अब पार्टिकल के लिए भी आपने ये रिलेशन शो कर दिया, इलेक्ट्रॉन के लिए और फोटॉन्स के लिए भी बता दिया. देन दिस लैम्डा विल बी इक्वल टू h अपॉन ट्वाइस ऑफ e ev. ये इधर e क्या है, मास ऑफ एन इलेक्ट्रॉन, हम मास ऑफ इलेक्ट्रॉन के लिए कंसीडर कर रहे हैं, e इज चार्ज ऑफ द इलेक्ट्रॉन, v इज velocity or voltage, sorry here this is what, volts, v is in volt, potential difference, over here v is in volts. तो अब हम ये वैल्यूज को पुट करेंगे, we know the Planck's constant h का वैल्यू 6.63 into 10 raised to power minus 34, to mass of an electron 9.11 into 10 raised to power minus 31 kgs, magnitude of the charge of an electron 1.6 into 10 raised to power minus 19 coulomb, v is the volt. अब इन पूरे कैलकुलेशन को जब हम सॉल्व करेंगे तो वी गॉट 1.228 into 10 raised to power minus 9 under root Vm. By this what can you say, wavelength in nanometer and voltage in volts. This wavelength, de Broglie wavelength, is inversely proportional to the square root of potential difference, square root of potential difference. कैपिटल V जो है वो आपने ध्यान देना है, दैट इज पोटेंशियल डिफरेंस, स्मॉल v जो है वो वेलोसिटी है, तो दोनों में कंफ्यूज नहीं होना है. यहाँ पे v जो है वेलोसिटी रिप्रेजेंट कर रहा है, कैपिटल V जो है वो पोटेंशियल डिफरेंस रिप्रेजेंट कर रहा है. तो फाइनली व्हाट कैन यू से, द डी ब्रॉगली वेवलेंथ इज इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू द स्क्वायर रूट ऑफ पोटेंशियल डिफरेंस. तो ओवर हियर व्हाट डी ब्रॉगली बेसिकली स्टेटेड कि nature loves symmetry. If electromagnetic radiation have dual nature, then matter should also have dual nature. फिर उन्होंने मैटर को कंसिडर किया, जैसे मैटर एनालॉगस है किसका, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन का. अगर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन को फ्रीक्वेंसी और वेवलेंथ है तो मैटर को भी होगा, तो वो मैटर की वेवलेंथ उन्होंने फाइंड किया एंड दैट इज डी ब्रॉगली वेवलेंथ. और फिर उसके बाद हमने ये रिलेशनशिप इलेक्ट्रॉन के ऊपर अप्लाई किया, ये एप्लीकेबल है,
करेक्ट है इलेक्ट्रॉन के लिए, फोटॉन्स के लिए। और यहां पे हमने किसके लिए शो किया वेवलेंथ? फॉर द केस ऑफ इलेक्ट्रॉन, एंड फॉर द इलेक्ट्रॉन वेवलेंथ इन नैनोमीटर इज इक्वल टू 1.228 होल डिवाइडेड बाय square root of potential difference. This is for wavelength for electron. Okay. Now we have completed up to de Broglie hypothesis. If you have any doubt up to this point, de Broglie hypothesis, you can see these videos once again. अगर आप एक बार और वीडियो देखेंगे तो आपको टॉपिक और क्लियर होता जाएगा, बट उसके बाद भी अगर आपको डाउट है, यू कैन आस्क अस ऑन व्हाट्सएप ग्रुप्स। इसके आगे का टॉपिक हम सब टॉपिक नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करेंगे। थैंक यू।